ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد یہ ایک حدیث پچھلے جمعہ میں شروع کی تھی اور وہ ناتمام رہ گئی تھی. خلاصہ اس کا یہ تھا کہ ایک صحابی ہیں حضرت جابر ابن سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہ یہ کہتے ہیں کہ میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں مدینہ منورہ حاضر ہوا اور جب پہلی ملاقات ہوئی پہچانتے بھی نہیں تھے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کون ہیں. لوگوں سے معلوم کرنے پر پتہ لگا تو پہلے سلام کیا, سلام میں علیک السلام کہا. آپ نے تلقین فرمائی کہ علیک السلام کے بجائے السلام علیکم کہنا چاہیے. پھر چلتے وقت انہوں نے درخواست کی کہ مجھے کوئی نصیحت کیجیے, تو آپ نے پہلی نصیحت تو یہ فرمائی کہ لا تسبن احدا, کسی کو برا نہ کہو, کسی کو گالی نہ دو, کسی کی بدگوئی نہ کرو. تو لفظی معنی اس کے گالی دینے کے بھی ہوتے ہیں, بدگوئی کرنے کے بھی ہوتے ہیں اور برا کہنے کے بھی ہوتے ہیں. یہ گالی دینا کا جہاں تک تعلق ہے یہ تو ہر مسلمان جانتا ہے کہ بھائی دوسرے کو گالی نہیں دینی چاہیے. گالی کے معنی ہے کہ کوئی سخت مغلظ قسم کے الفاظ استعمال کریں, کوئی بھی شریف آدمی اس کو پسند نہیں کرتا. لیکن اس کے ایک معنی یہ بھی ہے کہ کسی کو برا نہ کہو, کسی کو بھی برا نہ کہو. یہ ایک عجیب ہدایت ہے, عجیب تعلیم ہے کہ کوئی شخص خواہ کتنی ہی برے کام کر رہا ہو, گناہ کر رہا ہے, معصیتیں کر رہا ہے, غلط کام کر رہا ہے, اس کے کام کو تو برا سمجھو, اس کے کام کو برا کہو, لیکن اس کی ذات کو برا نہ کہو. اس کے کام کو حقیر سمجھو, یہ کام اس کا بہت برا ہے, یہ کام اس کا بہت غلط ہے, اس کا کام یہ بہت حقیر اور ذلیل ہے. لیکن اس آدمی کی ذات کو حقیر اور ذلیل اور اس آدمی کی ذات کو برا کہنا یہ درست نہیں. یہ بڑی عجیب و غریب تلقین ہے ہمارے دین کی. کیوں؟ اس واسطے کہ ذات کو برا کیا کہتے ہو, کیا پتا کہ اس کا انجام کیا ہونے والا ہے, آخرت میں اس کا انجام کیا ہوگا. آج بے شک برے کام کر رہا ہے اور برے کام کرنے کی وجہ سے تم اس کے کاموں کو برا سمجھ رہے ہو, اس آدمی کو برا سمجھ رہے ہو, لیکن کیا پتا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو توفیق عطا فرما دے, اصلاح فرما دے اور مرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ اس کو اچھے اعمال کی توفیق دے دے, جب اللہ کے پاس پہنچے اللہ تعالیٰ کے پاس پاک صاف ہو کر. تو اس واسطے کیا پتا کہ کون بہتر ہے. تو اس واسطے کسی بھی ذات کو, کسی بھی شخص کی ذات کو, یہاں تک کہ کافر کو بھی ذات کو برا نہ سمجھو. اس واسطے کہ کیا پتا اللہ تعالیٰ ایمان کی توفیق دے دے تم سے بھی آگے نکل جائے. کتنی مثالیں ہیں کہ آدمی کافر تھا, فاسق تھا, فاجر تھا, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے توفیق عطا فرمائی, اچھے اچھوں سے آگے نکل گیا. حدیث میں فرمایا نبی کریم سرورِ دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ العبرۃ بالخواتین, اعتبار خاتمے کا ہے, خاتمہ کس حالت پر ہوا. خاتمہ اگر ایمان پر ہوا, عمل صالح پر ہوا, تو
अल्लाह तबारक वताला के यहां मकबूल है, तुमसे कहीं आगे पहुंच गया। आपको वाकया सुनाया था शायद पहले कि नहीं, कि गज़वे खैबर में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक चरवाहा आया था, यहूदियों का कि बकरियां चराया करता था, और देखा कि खैबर से बाहर काफिला पड़ा हुआ है मुसलमानों का लश्कर, तो दिल में ख्याल पैदा हुआ कि जाकर देखूं तो सही कि ये लोग कहते क्या हैं, करते क्या हैं। तो बकरियां लेकर निकला और हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलाश में चला। लश्कर पड़ा हुआ था, पूछा कि तुम्हारे सरदार कहाँ हैं। लोगों ने निशानदेही कर दिए खेमे की तरफ, वहां हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमाते। अव्वल तो उसको यकीन नहीं आया कि ये इतने बड़े सरदार वो ऐसे मामूली से खेमे के अंदर कैसे बैठे होंगे। उसके जहन में यह था कि बहुत बड़े कोई बादशाह हैं, कोई बहुत बड़े अमीर कबीर हैं, तो क्या ठाट बाट होंगे, क्या ऐसो इशरत होगा। वहां तो खजूर का कि चटाई से बना हुआ खेमा वो पड़ा हुआ, अव्वल तो यकीन नहीं आया, लेकिन खैर पहुंच गया हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में। तो जाकर पूछा कि आप क्या पैगाम लेकर आए, क्या दावत है आप। तो हुजूर नबी या करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत अपनी मुख्तसरन बयान फरमा दी कि भाई मैं तो ये लेकर आया हूं कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, वगैरह वगैरह। सादा सा आदमी था, पूछने लगा कि अगर मैं आपकी इस दावत को कबूल कर लूं तो मेरा क्या अंजाम होगा, मेरा क्या रुतबा होगा। तो आपने फरमाया कि तुम्हारा रुतबा यह होगा कि हमारे बराबर होगे, हम तुम्हें गले से लगाएंगे। तो वो कहता है कि आप मुझसे मजाक करते हैं, मैं कहां और आप कहां, मैं एक अदना चरवाहा, आप इतने बड़े सरदार, और आप कहते हैं कि मुझे गले से लगाएंगे। मैं तो जिस्म सियाफाम है, बदन से बदबू उठ रही है, ऐसी हालत में आप मुझे कैसे गले से लगाएंगे। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नहीं, हम तुम्हें गले से लगाएंगे, अब तुम कहते हो कि सियाफाम हो, तो अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे जिस्म की स्याही को ताबानी से बदल देगा और तुम्हारे इस जिस्म से उठने वाली बदबू को अल्लाह तबारक व तआला खुशबुओं से तब्दील कर देगा। उस अल्लाह के बंदे के दिल में ऐसी कुछ बात बैठी कि उसी वक्त उसने कह दिया कि अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह, मुसलमान हो। और फिर पूछा हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि या रसूल बताइए मैं क्या करूं। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि भाई तुम ऐसे वक्त इस्लाम लाए हो कि ना तो कोई नमाज का वक्त है कि तुम्हें नमाज पढ़वाऊं, रोजे का जमाना नहीं कि रोजे रखवाऊं, ज़कात तुम पर फर्जी नहीं, हज का क्योंकि उस वक्त तक फर्जियत नहीं हुई थी, तो यह इस वक्त तो एक ही इबादत हो रही है, वो इबादत जो तलवारों की छाओं में अंजाम दी जाती है, जिहाद की सबिल। उसने कहा कि रसूल अल्लाह ठीक है, मैं इस इबादत में शामिल हो जाता हूं, लेकिन ये बताइए कि जिहाद में तो जब आदमी शामिल होता है तो दोनों ही एहतमाल रहते हैं, या गाजी या शहीद, या फतह पा गया या मर गया। तो अगर मैं इसमें मर गया तो आप कुछ मेरी गारंटी लीजिए। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं गारंटी लेता हूं, जमानत लेता हूं इस बात की कि अगर तुम इस जिहाद में शहीद हो गए तो अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें सीधा जन्नत में पहुंचाएंगे और तुम्हारे जिस्म की बदबू को खुशबू से तब्दील फरमा देंगे, तुम्हारे चेहरे की जो स्याही है वो सफेदी में तब्दील हो जाएगी। बस उसने यहीं पर यह वाक्य भी आता है कि हुजूर ने फरमाया कि लेकिन पहले जो बकरियां लेकर आए हो वो बकरियां वापस करो खैबर वालों को, यहूदियों को। अंदाजा लगाइए कि जिनके साथ लड़ाई हो रही है, बरसरे पैकार हैं, जंग हो रही है, मुआसरा किया हुआ है, उनका माल माले गनीमत है, लेकिन चूंकि वो चरवाहा वो माहदे पर लेकर आया था बकरी, लिहाजा उसको हुक्म दिया कि पहले बकरियां वापस करो, उसके बाद आकर जिहाद में शामिल। बकरियां वापस की, आके जिहाद में शामिल हुआ। कई दिन तक जिहाद जारी रहा है खैबर का। तो रिवायात में आता है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जंग खत्म हो गई तो आप जायजा ले रहे थे लश्कर का, तो देखा कि एक जगह सहाबा किराम का जंगघटा लगा हुआ है। करीब पहुंचे तो पूछा भाई क्या बात है, तो लोग कहने लगे कि साहब यहां पर जो लोग इस जंग में
काम आए हैं उनमें एक ऐसा आदमी नजर आ रहा है जिसको हम में से कोई पहचानता नहीं। तो हुजूर ने फरमाया मुझे दिखाओ, तो देखा तो हुजूर ने फरमाया कि तुम इसको नहीं पहचानते मगर मैं पहचानता हूं। और ये वो चरवाहा है और ये अजीब व गरीब अल्लाह का बंदा है कि जिसने अल्लाह के रास्ते में एक सजदा नहीं किया, और मैं गवाही देता हूं कि सीधा अल्लाह ताला ने इसको जन्नतुल फिरदौस में पहुंचाया और मेरी आंखें देख रही हैं कि अल्लाह तबारक व तआला इसको गुस्ल दे रहे हैं, अल्लाह ताला के फरिश्ते इसको गुस्ल दे रहे हैं और इसका की स्याही सफेदी में तब्दील हो गई है, इसके जिस्म की खुशबू बदबू खुशबू में तब्दील हो गई, खुशबू में महक रहा है। और ये वो अल्लाह का बंदा है कि एक सजदा अल्लाह के रास्ते में नहीं किया, एक पैसा अल्लाह के रास्ते में खर्च नहीं किया, लेकिन सीधा जन्नत में पहुंचा। तो देखो अगर कुछ अरसे पहले मौत आ जाती तो सीधा जहन्नम में जाना था, और अब मौत आई इस हालत में कि ईमान ला चुका, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुलाम बन चुका, तो अल्लाह ताला ने इतना बड़ा इंकलाब पैदा फरमाया। तो अल इबरतु बिल खवातीन, एतबार खात्मे का। इसी वास्ते बड़े बड़े बुजुर्ग जो हैं वो लरजते रहे, ये दुआ करते रहे कि या अल्लाह हुस्न खात्मा अता फरमाइए, हुस्न खात्मा अता फरमाइए, अल्लाह ईमान पर खात्मा कर। तो एतबार खवातीन का है, किस बात पर इंसान नाज करे, किस बात पर इंसान फख्र करे, किस बात पर इतराए, पता जाने कल क्या होने वाला है। तो इस वास्ते किसी को भी हकीर ना करे। अल्लाह, एक बुजुर्ग के बारे में मैंने अपने वालिद माजिद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना कि एक बुजुर्ग थे, अल्लाह वाले बुजुर्ग थे। तो जैसे बुजुर्ग सादे सीधे रहते हैं तो लोग मजाक उड़ाया करते हैं, आजकल भी है ना, ये मुल्ला जो है मुल्ला सूफी ये इस किस्म का कह कह के लोग मजाक उड़ाते हैं ऐसे आदमी, कह रहे भाई दुनिया से इसका कोई ताल्लुक नहीं है, तो उसका उनका भी मजाक उड़ाया करते। तो किसी ने इसी मजाक उड़ाने के दौरान एक जुमला कह दिया, तो पता नहीं क्या कुछ ऐसा जुमला कह दिया कि मैं एक सवाल आपसे करना चाहता हूं कि ये बताइए कि आप अच्छे हैं या मेरे कुत्ते की दुम अच्छी है, ये सवाल। अल्लाह बचाए अल्लाह वालों से इस किस्म की शरारत अमेज बातें कहना, बड़ी खतरनाक बात है। लेकिन कह दिया कि आप अच्छे हैं या मेरे कुत्ते की दुम अच्छी। तो जवाब में न कोई गुस्सा किया न कोई तबीयत में तगैयुर पैदा हुआ, एक जवाब दिया कि भाई अभी तो मैं कुछ नहीं कह सकता, कि पता नहीं मैं अच्छा हूं कि तुम्हारे कुत्ते की दुम अच्छी, बाकी अभी तो मैं कुछ कह नहीं सकता कि कौन अच्छा है, इस वास्ते कि पता नहीं किस हालत में खात्मा होता। अगर खात्मा हो गया ईमान के ऊपर अमल साले के ऊपर तो बेशक मैं अच्छा तुम्हारे कुत्ते की दुम, और अगर खुदा ना करे खात्मा खराब हुआ तो यकीन तुम्हारे कुत्ते की दुम अच्छी मेरे मुझसे, इस वास्ते कि वो कम से कम जहन्नम में नहीं जाएगी, उसके ऊपर कोई तकलीफ नहीं, उसके ऊपर कोई अजाब नहीं, और अगर मैं बुरे हालत में मर गया तो फिर अल्लाह बचाए कुत्ते की दुम ही अच्छी है मुझसे। तो ये अल्लाह के बंदों का मामला होता है कि वो खात्मे पर निगाह रखते हैं। इसलिए फरमाया कि किसी भी बद से बदतर इंसान की भी जात को हकीर न जानो, बद से बदतर इंसान की जात को बुरा ना कहो, अमाल को बेशक बुरा कहो, उसका अमल खराब है, वो शराब पीता है, वो कुफर में मुबतला है, वो फिस्क व फुजूर का मुर्तकिब है, अमाल को बुरा कहो लेकिन जात को बुरा कहने का जवाब नहीं, जब तक के मालूम ना हो कि पता नहीं क्या होगा। यह है अल्लाह। मौलाना हजरत हकीम उल उम्मत मौलाना थानवी कर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अब क्या बताएं, अब यानी हकीम उल उम्मत मौलाना थानवी रहमतुल्लाह अलैह इतना जलील कदर इंसान, वो कहते हैं कि मैं किसी भी इन मुसलमान को, किसी भी मुसलमान, हर मुसलमान को अपने आप से अफजल समझता हूं, और हर काफिर को एहतमालन अपने आप से अफजल समझता हूं, हालन मुसलमान को हालन और काफिर को एहतमालन।
यानी ये रहता था, पता ये है मुसलमान, ये साहिब ईमान है, पता नहीं इसके दिल में ईमान किस आला दर्जे का हो कि मुझसे भी मुझसे आगे बढ़ जाए, लिहाजा मैं उसको अपने आप से अफजल समझ। और काफिर से भी एहतमाल कि बजाय तो काफिर नजर आ रहा है, लेकिन ये काफिर खुदा जाने, अल्लाह ताला इसको तौफीक दे दे ईमान की, तो ईमान की हालत में रुख्सत हो, पता नहीं मुझसे कितना आगे निकल जाए। तो मैं मोमिन से हालन और काफिर से एहतमालन, काफिर को एहतमालन अपने से अफजल समझता हूं। अब बताइए हम शुमा शुमा के शुमार कतार में। अभी कुछ दिन पहले हमारे यहां हजरत डॉक्टर हफीजुल्लाह साहब मदद तला उनको आपसे सलामत रखते वो तशरीफ लाए थे, वो हजरत मुफ्ती मोहम्मद हसन साहब रहमतुल्लाह के खलीफा हैं, और हजरत मुफ्ती साहब रहमतुल्लाह की बड़ी सोबत उठाई है, और हजरत मुफ्ती मोहम्मद हसन साहब रहमतुल्लाह हजरत हकीम उल उम्मत माना थानवी के आशिक ज़ार थे, तो अजीब गरीब बुजुर्ग थे। वो कहते हैं कि हम हजरत हकीम उल उम्मत माना थानवी रहमतुल्लाह की मस्जिद में जाया करते थे, तो जब मजलिस में बैठते तो मेरे ऊपर एक अजीब हालत तारी रहती थी, जितने लोग मजलिस में बैठे हैं सब अपने आप से अफजल नजर आते थे, अपने आप को सबसे ज्यादा कमतर हकीर कम सबसे कम अमल समझता था, हर वक्त ये ख्याल रहता था कि ये तो पता नहीं कितने लोग आगे बढ़े हुए हैं मैं कितना पीछे हूं, अपने आप को सारे अहले मजलिस के मुकाबले में कमतर समझ। तो फरमाने लगा कि एक दिन मुझे इतना वो ख्याल हुआ कि मैं पता नहीं क्या हूं, कुछ शकावत है कल्ब है क्या है कि सब अल्लाह के बंदे कहीं से कहीं पहुंच रहे हैं मैं बिल्कुल पीछे रह जा रहा हूं। तो मैंने हजरत मौलाना खैर मोहम्मद साहब से जिक्र किया, हजरत मौलाना खैर मोहम्मद साहब भी हजरत थानवी रहमतुल्लाह के खुलफा में से हैं, उनसे जिक्र किया, भाई मेरी हालत तो अजीब है, मैं जब हजरत की मस्जिद में बैठता हूं तो ऐसा लगता है कि सबसे कमतर मैं हूं, सब मुझसे अफजल नजर आते। तो मौलाना खैर मोहम्मद साहब फरमाने लगे भाई यही हालत तो मेरी भी है, मैं भी जब बैठता हूं तो ऐसा लगता है कि सब मुझसे अफजल है और मैं सबसे कम था, तो ये पता नहीं हम सबसे पीछे ही रह गए सब आगे बढ़ गए। तो कहने लगे हम दोनों गए हजरत थानवी की खिदमत शेख की खिदमत, उनसे जाकर अर्ज किया कि हजरत हमारा अजीब हाल है, जब आपकी मर्जी से बैठते हैं तो ऐसा लगता है सब हमसे अफजल है और हम सबसे कम था है। क्या बात। तो हजरत ने फरमाया कि भाई ये जो तुम्हें हालत अपनी बता रहे हो तो मैं सच कहता हूं कि मेरी भी यही हालत है, कि मस्जिद के अंदर जब बैठता हूं तो सब मुझसे अफजल नजर आते हैं, मुझे अपने आप से अफजल नजर आते हैं और मैं ही अपने आप को सबसे कमतर नजर आता हूं। जिस शख्स को अपने मआइब का इस्तेहजार हो, अल्लाह जल्ला जलालहु की अजमत उसकी खशियत उसकी हैबत दिल के ऊपर हो, वो दूसरे की बुराई को देखे, जिस शख्स के अपने पेट में दर्द हो रहा हो वो देखे कि दूसरे के को छींक आ गई, तो उसको जिसको अल्लाह तबारक व तआला की अजमत और खशियत जिसके ऊपर गालिब होती है वो दूसरे की जात को कैसे हकीर समझ ले, कैसे बुरा कह दे, वो तो उसको अपने आप से छुट्टी नहीं, अपने अयूब से छुट्टी नहीं, वो दूसरे की बुराई को कहां ढूंढता फिरे और दूसरे को बुरा कैसे कहता फिरे। तो भाई ये जो हदीस है जो फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, ये बड़ा जबरदस्त उसूल और तालीम बता दी कि किसी भी इंसान की जात को हकीर न समझ। हां अमल अगर खराब है तो अमल को खराब समझो, अमल की बुराई कर सकते हो, अमल को हकीर समझते हो, अमल खराब अमल बुरा, इंसान को बुरा ना कहो, क्या पता अल्लाह तबारक वताला उसको तौफीक अता फरमा दे और कहीं से कहीं वो पहुंच जाए, इसका हिस्सा रहना चाहिए। और अपनी बुराई का तसव्वुर, ये तो अल्लाह बचाए ये तो बहुत ही खराब बात कि मैं बुरा हूं उससे, इस वास्ते कि क्या पता कल को तुम्हारा क्या हाल बने, इस वास्ते ना अपने को बड़ा समझो ना दूसरे को हकीर समझो, ला तसुबन ना अहदा किसी को बुरा ना कहो। ये भाई ये सब दीन है, आज हम लोग ये दीन की ये बातें भुला बैठे, इबादत जिक्र तस्बीह ये तो है कुछ जहन में अल्लाह के भाई ये दीन का हिस्सा है, बाकी ये किसी के बारे में जो मुंह में आया बक गए, किसी के बारे में जो लफ्ज जबान पर आ गया कह गुजरे, याद रखो कि एक एक लफ्ज रिकॉर्ड हो रहा है अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में, मा यल्फिज़ु मिन क़ौलिन इल्ला लदैही रक़ीबुन अतीद। हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु एक मजलिस में थे, किसी ने हज्जाज इब्न यूसुफ की बुराई शुरू कर दी,
حجاج بن یوسف کو کون نہیں جانتا مسلمان؟ مشہور ہے کہ ان کے ظلم و ستم بہت مشہور ہے، کتنے انسانوں کو بے گناہ قتل کیا، ظلم، تشدد، جبر، خدا جانے کیا کچھ مشہور ہے، ان کو برا کہنا شروع کر. تو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا اس آدمی سے خطاب کرتے ہیں، دیکھو یہ جو تم کہہ رہے ہو یہ حجاج بن یوسف کی غیبت ہو رہی ہے بلا وجہ، اور یہ مت سمجھنا کہ حجاج کی گردن پر اگر سینکڑوں مسلمانوں کا خون ہے تو اس کی غیبت تمہارے لیے حلال ہو گئی. اگر اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے سینکڑوں مسلمانوں کے خون کا بدلہ لے گا تو تم اگر اس کے خلاف اس کی غیبت کر رہے ہو، اس کی برائی کر رہے ہو، تو تم سے اس کا بھی مواخذہ ہوگا اللہ تبارک و تعالیٰ. بلا وجہ غیبت، ہاں کہیں ضرورت پیش آ گئی کسی کو بتانے کے لیے کہ بھائی یہ ذرا خیال رکھنا، ہوشیار رہنا، فلاں آدمی ذرا اس سے بچ کے رہنا، یہ تو کوئی مذاق نہیں کسی کو تکلیف سے بچانے کے لیے، لیکن بلا وجہ مجلس آرائی کے لیے برائی ہو رہی ہے تو یہ نہیں. لا تسبن احد، ارے انبیاء علیہ السلام کا شیوا تو یہ رہا کہ گالی کا جواب بھی گالی سے نہیں دیا، حالانکہ شریعت نے اجازت دی ہے کہ جتنا کسی نے ظلم کیا اتنا تم بھی بدلہ لے سکتے ہو، لیکن انبیاء علیہ السلام نے کوئی گالی کا جواب بھی گالی سے نہیں دیا. نبی کو کہا جا رہا ہے کہ یا انا لنراک فی صفاحت و انا لنظنک من الکاذبین، کہ نبی جیسے جلیل قدر ہستی کو کہا جا رہا ہے کہ تم بیوقوف ہو، حماقت میں مبتلا ہو، اور ہمارا خیال ہے کہ تم جھوٹے ہو. احباق ان کو کہا، جھوٹا کہا. جواب میں ہم جیسا کوئی ہوتا کہتا تم احمق، تمہارا باپ احمق، لیکن جواب میں نبی کا جواب یہ ہے کہ یا قومی لیس بی صفاحت ولکنی رسول من رب العالمین، اے میری قوم میں بے وقوف نہیں ہوں، میں پروردگار کی طرف سے تمہارے پاس پیغمبر بن کے آیا. یہ جواب دے رہا پیغمبر، گالی کا جواب گالی سے نہیں دیا جا رہا. فرمایا کہ ہم لنا لنرا کفی ضلالت، ہم تو تمہیں گمراہ دیکھ رہے ہیں، ہمارا خیال ہے تم انتہائی گمراہی مبتلا ہو. نبی کا جواب یہ کہ یا قومی لیس بی ضلالت ولکنی رسول من رب العالمین. حضرت شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ، حضرت شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ کے نام سنا ہوگا آپ حضرات نے، اللہ اکبر، شہزادے، شاہی خاندان کے فرد ہیں، لیکن اللہ نے دین کی تڑپ، دین کی طلب دی تھی، آگ لگی ہوئی تھی سینے میں دین کی بات پہنچانے کی، تو لوگ دشمن بھی ہو جاتے ہیں ایسے آدمی کے، بدعات اور شرک کے خلاف جہاد کیا تو ایسے آدمی کے دشمن بھی ہو جاتے ہیں. ایک دن جامع مسجد میں بیان فرما رہے ہیں، واعظ فرما رہے ہیں، تو کسی آدمی نے کھڑے ہو کر حضرت کو تکلیف پہنچانے کے لیے جملہ کہا کہ مولانا ہم نے سنا ہے کہ آپ حرام زادے ہیں. استغفر اللہ، اندازہ لگائیے، اتنا بڑا عالم، جلیل الشان، اور صرف عالم ہی نہیں، ساری دنیا جانتی ہے کہ شاہی خاندان کے فرد ہیں، شہزادے ہیں، اور کہہ رہے ہیں یہ جملہ، انہیں مولز گالی کو ہے. کوئی اور ہوتا تو نہ جانے کتنا غصہ نکالتا اس کے اوپر، وہ نہ نکالتا تو اس کے حوالی موالی اس کی تکہ بوٹی کا ڈالتا، لیکن یہ پیغمبروں کے وارث ہیں. جواب میں فرمایا کہ بھائی آپ کو غلط اطلاع ملی، آپ کو غلط اطلاع ملی، میری والدہ کے نکاح کے گواہ تو اب بھی دلی میں موجود ہیں، میری والدہ کے نکاح کے گواہ تو اب بھی دلی میں موجود ہیں. یہ جواب دیا جا رہا ہے گالی کا. یہ ہے پیغمبرانہ اخلاق، یہ ہے پیغمبرانہ سیرت، کہ گالی کا جواب، جواب بھی گالی نہیں دیا جا رہا کہ جائے کہ ابتدا میں انسان گالی کسی کو دے، ابتدا میں برا کہے، یہ ہے نصیحت. تو اب دیکھیے جو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ان صحابی کو جو پہلی ملاقات ہے، ابھی آپ نے دیکھا کہ حضور کو پہچانتے بھی نہیں تھے، پہلی ملاقات، اور پہلی ملاقات میں چلتے وقت نصیحت مانگی، کیا نصیحت؟ تو پہلی نصیحت یہ فرمائی کہ لا تسبن احد، کسی کو برا مت کہو، کسی کو گالی مت کہو. چنانچہ وہ صحابی بھی پھر صحابی تھے، کہتے ہیں کہ جب حضور نے یہ نصیحت فرما دی، فما سببت بعده حرا ولا عبدا ولا بعيرا ولا شاتا،
میں نے یہ نصیحت ایسے پلے باندھی کہ اس کے بعد کسی کو بھی کبھی برا نہیں کہا. آدمی تو درکنار. کہتے ہیں کہ میں نے کسی اونٹ اور بکری کو بھی برا نہیں کہا. اللہ اونٹ اور بکری کو بھی گالی نہیں. کہ حضور احمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ نصیحت فرما دی تھی, لہذا اونٹ اور بکری کے لیے بھی کوئی ثقیل کلمہ زبان سے نہیں نکلا. یہ تھے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین, کہ جب کہا کہ نصیحت کیجئے تو جو جملہ فرما دیا پھر وہ نقش ہو گیا دل پر, ساری زندگی کا دستور العمل بن, کہ اب یہ کلمہ نکل نہیں سکتا غلط نہ کلمہ. ایک تو نصیحت یہ فرمائی, دوسری نصیحت یہ فرمائی کہ ولا تحقرن من المعروف شیئا, کہ کسی نیکی کے کام کو حقیر ہرگز نہ سمجھنا. پچھلے جمعہ میں اس کی کچھ تفصیل عرض کر چکا ہوں کہ کتنے ہی نیکی کی معمولی سی بات ہو لیکن اس کو حقیر سمجھ کر نہ چھوڑو کہ معمولی بات ہے کیا فائدہ ہو جائے گا. ارے چھوٹی سی نیکی ہے لیکن کیا پتا تمہاری دنیا بدل دے, چھوٹی سی نیکی کی وجہ سے تمہاری زندگی میں انقلاب آ جائے اور اللہ تعالیٰ نقطہ نواز ہے, کیا پتا ہے کہ اسی کی بنا پر مغفرت ہو جائے تمہاری. اس لیے چھوٹی سے چھوٹی نیکی کو حقیر نہ سمجھو. اس کی تفصیل گزشتہ جمعہ میں عرض کر چکا ہوں. اسی کا ایک مقابل حصہ ہے کہ نیکی کو حقیر سمجھ کر چھوڑنا نہیں چاہیے اور گناہ کو حقیر سمجھ کر اختیار نہیں کرنا چاہیے. نیکی یہ سوچ کر نہ چھوڑے کہ بھائی چھوٹی سی نیکی ہے کیا کون سا انقلاب آ جائے گا, کون سی مجھے جنت دلوا دے گی, اس وجہ سے نہ چھوڑے بلکہ کر گزرے. اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے کیا پتا ہے کہ انقلاب پیدا کر ہی دے. اور گناہ خواہ کتنا ہی چھوٹا نظر آتا ہو لیکن اس کے چھوٹا ہونے کی وجہ سے اس گناہ کو کرو مت. یہ بھی بہت بڑا دھوکہ ہوتا ہے شیطان کا. ایک گناہ کرنے کا خیال آیا دل میں, بہت زیادہ تقاضا نہیں ہے, خیال آ گیا لیکن ساتھ میں خیال ہے گناہ ہے چھوڑ دو. عین وقت پہ شیطان بہکاتا ہے کہ میاں کیا تم کر رہے ہو کہ اتنے بڑے بڑے گناہ تو پہلے ہی کر رکھے ہیں, اگر یہ چھوٹا سا گناہ بھی کر لو گے تو کون سا قیامت آ جائے گی. تو اگر بچنا ہے تو بڑے گناہوں سے بچو, اس چھوٹے سے کیا بچ رہے ہو. شیطان یہ دل میں ڈالتا ہے اور کہتا ہے کر گزرو, تو وہ بھی کر گزرا, چھوٹے چھوٹا گناہ بھی کر گزرا. تو یاد رکھو کہ یہ چھوٹا گناہ جو ہے یہ معمولی سمجھ کر کرنے کے نتیجے میں وہی چھوٹا گناہ بڑا بن جاتا ہے. یہ جو تفریق ہے نا صغیرہ گناہ اور کبیرہ گناہ, یہ اس لیے نہیں ہے کہ صغیرہ ہے تو کر گزرو اور کبیرہ ہے تو بچنے کی کوشش کرو. گناہ دونوں ہیں, یہ چھوٹا وہ بڑا. بعض لوگ بڑی تحقیق میں پڑے رہتے ہیں کہ صاحب یہ عمل جو ہے یہ صغیرہ ہے یا کبیرہ ہے, پوچھتے رہتے ہیں کہ یہ گناہ صغیرہ ہے کہ کبیرہ ہے. تو مطلب یہ ہے کہ صغیرہ ہے تو کر لیں اور کبیرہ ہے تو ذرا کچھ بچنے کا تو کوشش کریں. تو حضرت حکیم الامت مولانا تھانوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ بھائی اس کی مثال ایسی ہے کہ جیسے آگ کا بڑا انگارہ چھوٹی سی چنگاری. تو کوئی پوچھے بھائی یہ چھوٹی چنگاری ہے کہ بڑا انگارہ ہے, جیسے بھائی چھوٹی چنگاری ہے تو اس چنگاری کو اٹھا کے اپنی سندوسی میں رکھ لو یا اپنے اس کپڑوں کی الماری میں رکھ لو, یہ چھوٹی چنگاری تو ہے لیکن وہی چنگاری تمہاری الماری کو پھونک ڈالے گی. وہ انگارہ جس طرح پھونک ڈالتا ہے اسی طرح چنگاری پھونک ڈالے گی. جیسے چھوٹا سانپ اور بڑا سانپ, تو گناہ صغیرہ ہو کہ کبیرہ ہو, ارے جب گناہ ہے یعنی اللہ جل جلالہ کی نافرمانی ہے تو پھر کیا صغیرہ اور کیا کبیرہ. تو اسی واسطے علماء نے فرمایا کہ صغیرہ گناہ کو چھوٹا سمجھ کر اگر آدمی کرے وہی صغیرہ کبیرہ بن جاتا ہے. یعنی یہ سوچ کے کر رہا ہے کہ صغیرہ ہے لہذا کوئی حرج نہیں کر لو, تو وہی کبیرہ بن جاتا ہے. اس واسطے یہ چھوٹا سمجھ کر گناہ کو اختیار نہ کرو. اور یاد رکھو کہ جیسے نیکی نیکی کو کھینچتی ہے اسی طرح گناہ بھی گناہ کو کھینچتا ہے, برائی برائی کو کھینچتی ہے. آج تم نے ایک چھوٹا گناہ کر لیا, یہ سوچ کر کہ چھوٹا سا ہے کر گزرو, وہ پھر تم سے دوسرا کرائے گا, پھر تیسرا کرائے گا, چوتھا کرائے گا, اور یہاں تک کہ بات پھر کسی حد پر رکنے والی نہیں ہوگی. اور اگر
अल्लाह बचाए। देखो गुनाह जो है ना, गुनाह के माना क्या है, खुद समझिए, जानना पहुंचाने के लिए काफी, वो छोटी हो गई बड़ी। इस वास्ते अगर किसी एक गुनाह पर भी पकड़ हो गई अल्लाह तबारक बताला कि हाँ, तो बचत का रास्ता नहीं, अल्लाह बचाए। तो इस वास्ते किसी गुनाह को छोटा समझकर इख्तियार ना करो। अल्लाह, तो ये दूसरी नसीहत फरमाई। तीसरी नसीहत ये फरमाई, व अंत कल्लिम अखाक व अंत मुंबसित इलैहि वजहुक इन ज़ालिका मिनल मारूफ। तीसरी नसीहत ये फरमाई, अब दे सुनते रहिए नसीहतें हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये नसीहतें हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो तीसरी नसीहत ये फरमाई कि अपने भाई से बात करो इस हालत में कि तुम्हारा चेहरा खिला हुआ। जब दूसरे से बात करो भाई से, तो कुशादा पेशानी से बात करो, खंदा पेशानी से बात करो, खंदा रुई से बात करो। क्यों? इन्ना ज़ालिका मिनल मारूफ, ये भी नेकी का एक हिस्सा है। जैसे कि हदीस में फरमाया कि अगर अपने किसी भाई से बात करते हो खुश खंदा पेशानी से, तो ये भी सदका है, ये भी सदका के हुक्म है, इस पर भी अज्र मिलता है, इस पर भी सवाब मिलता है। तो ये हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, ये भी अजीम सुन्नत है। हजरत जरीर इब्न अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खास सहाबा किराम में से हैं, जिनको यूसुफ हादिल उम्मा कहा जाता है, बड़े हसीन जमील थे। तो वो फरमाते हैं कि जब भी हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मेरी निगाह पड़ती, कभी मुझे याद नहीं है कि आपने तबस्सुम ना फरमाया। हमेशा जब भी आपके ऊपर निगाह पड़ती, आपका चेहरा मुबारक पर तबस्सुम आ जाता, आप तबस्सुम के साथ मुझसे मुलाकात फरमाते थे, खिला हुआ चेहरा। ये भी सुन्नत है हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बाद लोगों ने ये समझा कि जब दीन की तरफ आदमी आया तो खुश खुरदुरा, जैसे उसको जो उसके चेहरे पर मुस्कुराहट ना आए, खुदा जाने ये दीन का कहां से तसव्वुर ले लिया। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत तो ये नहीं कि आदमी अगर दीन की तरफ आया है तो अब वो मालूम हुआ कि साहब वो काटने को दौड़ने लगा, जब जो भी मिला तो उसे वो काट खा रहा है, तो ये नहीं। चेहरे पर तबस्सुम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, और इसी को ये आपकी सुन्नत। तो किसी से भी मिलो मुस्कुराते हो, और इस नुक्ते नजर से कि यह हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत सुन्नत मुबारक है। ये नहीं, बाद लोग तबस्सुम के मामले में बखील होते हैं। हमारे हजरत फरमाया करते थे कि बाद लोग कंजूस होते हैं माल के, बाद लोग तबस्सुम के कंजूस होते हैं, क्या चेहरे में तबस्सुम ही नहीं आता, मुस्कुराहट ही नहीं आती। तो ये बुखल कैसा भाई, ये तो ऐसी ऐसी आसान नेकी है कि जब भी किसी मुसलमान भाई से मिलो तो मुतबस्सिम चेहरे के साथ मिलो, उसका दिल खुश कर दो। दिल खुश कर दिया तो तुम्हारे नामे आमाल में इजाफा हो गया, नेकी लिखी गई, सदका लिखा गया। और ये हुजूर अकरम सल्लम उनको नसीहत फरमा रहे। अब आप गौर फरमाइए कि पहली मुलाकात है उसमें ये नसीहतें फरमाई जा रही हैं, उसमें ये सारी बातें बताई जा रही हैं। इबादत वगैरह तो मालूम है कि सीख लेंगे, मुसलमानों के दरमियान जब रहेंगे सीख लेंगे, लेकिन ये खास बातें बताई जा रही हैं, किसी को बुरा ना कहो, किसी नेकी को हकीर ना समझो, भाई से मिलो तो ऐसे तरह मिलो कि खुश खंदा पेशानी के साथ, इन नदाली का मेहमान। फिर और फरमाया वरफा इजारा का इला निष्पिसाक। अब ये वो बाब से मुतालिक जुमला ही आया कि अपने जेर जामा को, जो पाजामा है या तैबंद है, उसको आधी पिंडली तक रखो। फैन अबई तो फैल काबैन, अगर आधी पिंडली तक नहीं रख सकते तो टखनों तक रखो। वह इया का वह इस बाल इजार, और टखनों से नीचे ले जाने से बचो। फैन नहा मिनल मखिला, इस वास्ते कि यह तकबुर का हिस्सा है। साफ साफ हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया। और यहां पर आप जरा देख लीजिए कि नसीहतें जो फरमाई जा रही है पहली पहली मुलाकात में, उसी में यह बात फरमाई जा रही है कि ये सब काम करो और साथ साथ अपने इजार को, अपने तैबंद को, अपने पाजामे को टखनों से नीचा ना होने दो, इस वास्ते कि नीचा होगा तो ये तकब्बुर की अलामत है। ये नहीं कि तकब्बुर हो
तो नीचा ना करो और तकब्बुर हो ना हो तो कर लो, ये नहीं फरमाया, बल्कि फरमाया कि नीचा ना करो इस वास्ते कि ये तकब्बुर है। बाद लोग कह रहे हम तो तकब्बुर की वजह से नहीं करते, हम तो ये जो मना है जो तकब्बुर की वजह से मना है, हम तो तकब्बुर की वजह से नहीं करते। ये अजीब लोग हैं जिनको इस कदर इत्मीनान है अपने ऊपर मुतकब्बिर ना होने का, कि कहते हैं कि साहब तकब्बुर नहीं हमारे अंदर, तो हम तो वैसे बगैर तकब्बुर के कर रहे हैं। अरे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो कभी ऐसा किया नहीं। तकब्बुर से बरी, तकब्बुर से पाक इस रूए जमीन पर अगर कोई जात हो सकती है तो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज्यादा नहीं हो सकती। लेकिन आपने भी यह नहीं फरमाया कभी, चूंकि मेरे अंदर तकब्बुर नहीं है लिहाजा मैं नीचे कर लेता हूं, सारी उम्र कभी नीचे नहीं फरमाया। तो अगर किसी के लिए जायज होता कि वो तकब्बुर की से बचने के लिए वो इंसान ऊपर नीचे कर ले, तो इस ख्याल से कि मैं तकब्बुर से बरी हूं, तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसको हो सकता था, लेकिन आपने किया। तो इसलिए ये ख्याल दिन से निकाल दें, बल्कि ये नसीहत फरमा रहे हैं हुजूर कि अगर बचो इससे, इसलिए कि तकब्बुर का हिस्सा, वइन्ना अल्लाह ला युहिब्बुल मुहयला, और अल्लाह ताला तकब्बुर को पसंद नहीं। यह मखीला तकब्बुर से ज्यादा इसका सही तर्जमा है खुद पसंदी, अपने को अच्छा समझना, दूसरे के मुकाबले में अपने आप को अच्छा समझना, मेरे अंदर बड़े कमालात हैं, बड़े औसाफ हैं, अपने आप को बड़ा कुछ समझ रहा है, ये अल्लाह तबारक व तआला को पसंद नहीं। वहां तो मकबूल है शकस्तगी, आजजी, दरमांदगी। अल्लाह के सामने जितना भी शकस्ता होगे, तवाज़ो करोगे, दरमांदा होगे, उतना ही अल्लाह तबारक व तआला के यहां मकबूल हो। और जहां बड़ाई आ गई, खुद पसंदी आ गई, तो वो अल्लाह तबारक व तआला को पसंद नहीं। और अगला जुमला इरशाद फरमाया, वा इन इमरुन शतमक वअय्यरक बिमा यअलमु फीक फला तुअय्यिरहु बिमा तअलमु फीक फइन्नमा वबालु ज़ालिका अलैह। क्या नसीहतें फरमा गए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फरमाते हैं कि एक और नसीहत सुन लो, कि अगर कोई इंसान तुम्हें गाली दे, फिर लौटे उसी मजमून की तरफ, अगर कोई इंसान तुमको गाली दे या तुम पर ऐब लगाए, ऐब आर दिलाए तुमको किसी ऐसे ऐब की वजह से जो वाकई तुम्हारे अंदर है, जो तुम्हारे अंदर वो जानता है कि फला ऐब है, उस ऐब की वजह से तुम्हें ऐब लगा रहा है, आर दिला रहा है, तुम्हारे अंदर फला ऐब है, बुरा भला कह रहा है, गाली दे रहा है, तो फरमाया फला तो आइय हो बिमा तालमु की, उसके बदले में उसके जिस ऐब को तुम जानते हो उसकी वजह से उसको आर न दिलाओ। या बदले में गाली के बदले में गाली न दो, आर दिलाने के बदले में उसको आर न दिलाओ। क्यों? फइन्नमा वबालु ज़ालिका अलैह, क्योंकि तुम्हें जो गाली दी या तुम्हें जो आर दिलाई उसका वबाल उसके ऊपर है, उसका मुआवजा उससे होगा। तुम बदला ले लोगे तो बदला लेने से कोई हासिल तुम्हारा नहीं, कोई फायदा नहीं, क्या फायदा है? और अगर बदला नहीं लोगे, सब्र करोगे, तहम्मुल से काम लोगे, ईसार करोगे, अल्लाह तबारक व तआला क्या तुम्हारा अजर आजी है। एक शख्स ने तुम्हें कहा बेवकूफ हो, तुमने जवाब में कहा तुम हो बेवकूफ, तो चलो बदला ले लिया, कोई नाजायज काम तो ना हुआ, लेकिन फायदा क्या मिला भाई? तुमने उसको बेवकूफ कह दिया तो क्या दुनिया आखिरत का क्या फायदा हासिल हुआ? और अगर खामोश हो गए कि उसने कहा बेवकूफ, तुम खामोश हो गए, दिल में कुड़न पैदा हुई, दिल में औंटन हुई, दिल में गुस्सा भी आया, जब्त कर गए, सब्र किया, तो क्या हुआ? अल्लाह ताला फरमाते हैं इन्नमा युवफ्फस साबिरून अजरहुम बगैर हिसाब। अल्लाह तबारक व तआला सब्र करने वालों को उनका हिसाब, उनका अजर बेहिसाब देते हैं। तो एक जरा सी जबान को रोक कर और अपने नफ्स पर काबू पाकर तुमने बेहिसाब अजर कमा लिया, और आज पता नहीं लग रहा, जब कब्र में पहुंचोगे, जब अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर हाजिर होगे, उस वक्त पता लगेगा कि यह जबान को रोक लेने से और जरा सा खामोश रह जाने से कितना अजीम फायदा हासिल हुआ। तो बताओ यह फायदा ज्यादा काबिल कदर है, या यह कि तुमने अपना बदला ले लिया, दिल की भड़ास निकाल ली, क्या दिया तुम बेवकूफ? तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह तलकीन फरमाई कि गाली का जवाब गाली, अगरचे यानी
हक है। कुरान कहता है जितनी कोई जुल्म करे उतना ही तुम भी कर सकते हो उसके ऊपर, लेकिन हक है, लेकिन हक को इस्तेमाल करना से बेहतर यह है कि माफ कर। वलमन सबर वगफरा इन ज़ालिका मिन अज़्मिल उमूर, जो सब्र करे और माफ कर दे तो ये बड़े अज़ाइम उमूर में से है। और फरमाया कि इदफा बिल्लती ही अहसनु सैया, किसी ने तुम्हारे साथ बुराई की है तुम उसका मुकाबला अच्छाई से करो। बुराई का मतलब बुराई से देने के बजाय अच्छाई से मुकाबला करो। तो फरमाया इदल लदी बैनका व बैनहू अदावतुन कान्नहू वलीयुन हमीम, तो जिसके साथ तुम्हारी दुश्मनी थी वो तुम्हारा ऐन बहुत जिगरी दोस्त हो जाएगा। लेकिन साथ फरमा दी वमा युलक्काहा इल्ला लदीना सबरु, ये काम उसी का है जिसने अपने आप को सब्र की आदत डाली हो। वमा युलक्काहा इल्ला ज़ू हज़्ज़िन अज़ीम, मगर और ये बहुत ही खुशकिस्मत आदमी का काम है कि ये काम करे कि बुराई का बदला अच्छाई से दे। कितनी तारीफ फरमाई अल्लाह ताला ने, वमा युलक्काहा इल्ला लदीना सबरु वमा युलक्काहा इल्ला ज़ू हज़्ज़िन अज़ीम। तो ये करो आदत डाल, क्या है मियां बदला लिया ना लिया, अगर ले लिया तो क्या, लेकिन ना लिया और अल्लाह तबारक तआला के लिए माफ कर दिया तो देखो क्योंकि अल्लाह ताला पता नहीं। हदीस में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब दूसरे को जो माफ कर दे तो मैं उस दिन उसको माफ करूंगा जिस दिन उसको माफी की सबसे ज्यादा जरूरत होगी। सबसे ज्यादा जरूरत तुमको आखिरत में होगी माफी की, उस दिन मैं उसको माफ कर दूंगा कि मेरे बंदे को उसने माफ कर दिया तो मैं इसको माफ कर दूंगा। तो फला तो आइए हुए माता मुफी नमा वाले का भाई, ये सब नसीहतें ये सब सुन्नतें हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सुन्नतें सिर्फ जवाहिर की हद तक महदूद नहीं है, ये सब सुन्नतें हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह ताला हम सबको इन सुन्नतों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। ये सारी नसीहतें जरूरी नसीहतें हैं, जिंदगी में अपना लें, झगड़े खत्म हो जाएं, अदावतें मिट जाएं, फितना खत्म हो जाए, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इन इशारात पर अमल करें। अल्लाह, एक और हदीस पढ़ लेते हैं। हजरत कैस इब्न बिश्र तगलिबी फरमाते हैं कि मेरे वालिद हजरत अबू दर्दा रजी अल्लाह तआला के मजलिस में बैठा करते थे। अबू दर्दा रजी अल्लाह तआला मशहूर सहाबी हैं और ये वो सहाबी हैं जिनको हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खिताब दिया था हकीम हाजिल उम्मा, हकीमुल उम्मा का खिताब हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू दर्दा रजी अल्लाह तआला को दिया। ये हकीम है इस उम्मत के, इतने बड़े जिसको हुजूर फरमाते हैं हकीमुल उम्मा, अंदाजा लगाइए। तो वो दमिश्क में रहते थे, तो वहां एक और सहाबी रहते थे, उनका नाम था सहल इब्न हंजलिया रजी अल्लाह तआला। ये सहल इब्न हंजलिया जो साहबी थे ये बड़े गोशा नशीन किस्म के बुजुर्ग थे, लोगों के पास ज्यादा आना जाना नहीं, मिलना जुलना नहीं, बस नमाज को आए मस्जिद में अपनी नमाज पढ़ी जाकर अपना जिक्र तस्बीह मशगूल हो गए, ज्यादा लोगों से मिलते जुलते भी नहीं थे। तो कहते हैं कि एक दिन हम बैठे होते थे वो दरगाह के पास, तो ये पास से गुजरे हर सहल इब्न हंजलिया, तो वो दरगाह ने उनसे खिताब करके कहा कि कलिमतन तनफा होना वाला तजुर लो, कि हमें एक ऐसा कुछ कलिमा सुना दीजिए जिससे हमें फायदा पहुंचे, आपको तो कोई नुकसान होगा नहीं एक कलिमा अगर आप हमें सुना देंगे, तो नसीहत की कोई बात हमें कह देंगे तो आपको तो कोई नुकसान नहीं होगा, हमारा नफा हो जाएगा। अब जरा अंदाजा लगाइए कि अबू दर्दा वो सहाबी जिनको हुजूर ने हकीमुल उम्मा फरमाया और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कितनी अहादीस के अमीन और रावी, लेकिन एक गैर मारूफ से साहबी हैं सालिब नबी हंजलिया, वो पास से गुजर रहे हैं तो उनसे कह रहे हैं कि जरा हमें कोई नसीहत की बात सुना दी। हमारे मेरे वालिद माजिद तल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे कि भाई ये नसीहत भी अजीब चीज है, ये किसी अल्लाह वाले से जो भी मिले, अल्लाह वाले क्या किसी भी आम मुसलमान से भी नसीहत ले लिया करो, इस वास्ते कि ये मत देखो कि वो बड़ा है कि छोटा है, क्या पता अल्लाह तबारक व तआला उसकी जबान पर ऐसी नसीहत जारी फरमा दे जो तुम्हारे लिए तुम्हारे दिल पर असरअंदाज हो जाए, तुम्हारी जिंदगी बदल। और मैंने अपने वालिद से बराह रास्त सुना, फरमाते थे कि मैं कभी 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 जा रहा होता हूं रास्ते में तो कोई जलसा हो रहा होता है, जैसे जलसे जलसे सीरत वीरत के होते रहते हैं, तो कोई वाज कह रहा होता है जलसे में,
पता ही नहीं कौन है। फरमाते थे कि मैं थोड़ी देर जरूर खड़े होकर सुन लेता उसकी बात, इस ख्याल से, इस नियत से कि शायद इसकी जबान पर कोई कलिमा अल्लाह ताला ऐसा जारी फरमा दे जो मेरे लिए फायदा मंद हो। अब अंदाजा लगाइए, मुफ्ती आजम पाकिस्तान और इतने बड़े आलिम जिनके पास सारी दुनिया नसीहत लेने के लिए आती है, एक आम आदमी वाज कह रहा है उसके पास खड़े होके कहते हैं सुन लेता हूं थोड़ी देर के लिए के ताकि हो सकता है कि कहीं अल्लाह ताला इसकी बदौलत मुझे कोई अच्छी बात सुनवा दे, मेरी जिंदगी पर असर अंदाज हो। तो ये जिसको अल्लाह तबारक व ताला के साथ मोहब्बत होती है, आखिरत की फिक्र होती है, वो अपने आप को बड़ा समझता ही नहीं, वरिक को अपने आप से बड़ा समझता। तो अब वो दर्दा उन साहबी से कह रहे हैं कि हमें ऐसा नसीहत सुनाइए जो आपको हमें फायदा पहुंचाए, आपको नुकसान नहीं पहुंचेगा। तो उन्होंने भी फौरन एक हदीस सुना दी, एक वाक्य सुना दिया। वाक्य ये सुनाया कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सरिया भेजा था जिहाद में, तो वहां से जब लोग वापस आए तो उनमें से दो आदमी हुजूर की मस्जिद में बैठे हुए थे, तो एक दूसरे से कह रहा था कि भाई जब हम लड़ाई में थे तो हमारा एक साथी था, उसने दुश्मन पर हमला किया, पता नहीं तलवार से के नज़े से हमला किया, और हमला करते हुए ये कहा कि लो ये ले लो, मैं भी गिफार के कबीले का हूं, यानी अपनी बहादुरी का इजहार करते हुए कि गिफार के कबीले के लोग बहादुर होते हैं, तो मैं भी गिफार के कबीले का हूं, मुझसे ले लो ये वार। तो गोया उस वक्त वार करते हुए अपने कबीले पर उसकी बहादुरी पर फख्र किया। तो आपस में बातें कर रहे थे कि भाई तुम्हारा क्या ख्याल है, उसने जो ये कलमा कहा, ये कलमा ठीक कहा कि गलत कहा, अच्छा किया कि बुरा किया। दूसरे ने कहा भाई ये तो बड़ा गलत काम किया उसने, इससे तो उसका जिहाद का अजर खत्म हो जाएगा, क्योंकि जिहाद तो वो है जो अल्लाह के लिए खालिसतन हो, अपनी बहादुरी दिखाने के लिए तो नहीं होना चाहिए, और अपने कबीले की बहादुरी का ऐलान करने के लिए। तो ये बातें आपस में हो रही थी, उन्होंने कहा भाई हुजूर से पूछ लो कि ये जो उसने कहा तो वाकई बुरा किया कि अच्छा किया। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि अगर ऐसा हुआ तो जिस शख्स ने ये कहा उसका सवाब जिहाद का खत्म हो गया कि नहीं हो गया। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि लाबास, कि नहीं भाई ऐसे कहने में कोई हर्ज नहीं। उसने अगर कहा और फिर जुमला फरमाया कि लाबास अन युजर व युहमद, भाई इसमें क्या हर्ज है कि एक मोमिन को अजर भी मिले आखिरत में और उसकी तारीफ भी हो। अगर अल्लाह तबारक व ताला इखलास के साथ एक अमल किया उस पर आखिरत में अजर तो मिलेगा ही, लेकिन अगर तारीफ भी हो गई तो कोई हर्ज नहीं दुनिया के अंदर, ये भी इससे उसका अजर खत्म नहीं होता। यह गलत फहमी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूर फरमा दी, जो बात लोगों के दिल में होती है कि अगर किसी अमल की बिना पर किसी ने तारीफ कर दी तो समझते हैं कि अजर बातिल हो गया। नहीं, अगर आज तुमने अमल अल्लाह के लिए किया था, इखलास के साथ किया था, तो अगर किसी ने तारीफ कर दी तो ये अल्लाह ताला की तरफ से और इनाम है। हाँ, उस तारीफ से भूलना नहीं चाहिए, तकब्बुर में मुब्तला नहीं होना चाहिए, बल्कि उसके ऊपर शुक्र अदा कर दे कि अल्लाह ताला का फजल व करम है कि मेरा अच्छा हाल इसके ऊपर जाहिर फरमाया और इस बंदे के जबान पर वही तारीफ जारी हो गई। तो इस वास्ते उसके ऊपर तकब्बुर से काम नहीं लेना चाहिए। फिर कहते हैं कि अगले दिन फिर ऐसा ही हुआ, हम बैठे हुए थे वो दर्दा के पास, तो फिर वो गुजरे हसाइब ने भी हंजलिया, तो हजरत उद्दर्दा ने फिर कहा कि कलिमतन तनफाउना वला तदुर्रु, कि एक कलिमा और सुना दीजिए, कल एक सुनाया था, एक सुना दीजिए जिससे हमें फायदा पहुंचे। तो उन्होंने सुनाया कि अल मुनफिकु अलल खैली कल बासित यदहु बिसदकति ला यक्बिदुहा, तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स जिहाद के घोड़ों पर पैसे खर्च करे तो उसकी मिसाल उस शख्स की सी है जिसका हाथ हर वक्त सदके के लिए खुला हुआ हो। यानी जिहाद के किसी काम में भी आदमी पैसे खर्च करे तो ऐसा है जैसे हर वक्त सदका दे रहा हो मुसलसल, इतना सवाब उसके ऊपर मिलता है। अच्छा, मुझे थोड़ी सी बात रह गई है, खत्म करते हैं। फिर तीसरे दिन कहते हैं गुजरे, तो हाजरत उद्दर्दा ने फिर पूछा कि कलिमतन तनफाउना वला तदुर्रु, कि एक और मुझे हमें कलिमा सुना दी जिससे हमें फायदा पहुंचे आपको नुकसान ना हो। तो उन्होंने कहा कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी थे, उनका नाम खुरैम असदी था, तो एक दिन उनका जिक्र आया तो आपने फरमाया कि भाई खुरैम असदी बड़ा अच्छा आदमी है,
अगर उसके बाल लंबे ना होते और उसका इजार टखनों से नीचे ना होता, ये दो जुमले फरमा दिए। अगर बाल लंबे ना होते और इजार टखने से नीचे ना होता तो बड़ा अच्छा था। किसी ने ये जुमला पहुंचा दिया हज़रत कुरैम असदी रज़ी अल्लाह तआला, असल में हुजूर का मकसद ये था कि पहुंचा दिया जाए, पहुंचा दिया तो उनको इत्तला मिली कि हुजूर ने यह फरमाया कि अच्छा आदमी है, मगर ये दो बातें हैं, एक तो बाल लंबे हैं, बाल उनके लंबे थे ऐसे कि जो शानों से भी नीचे लटके हुए थे, इसमें औरतों की मुशाबात होती है तो इसे मना है। उन्होंने कहते हैं कि जो ही ये बात सुनी तो फौरन छुरी मंगाई और उससे अपने बाल कटवाकर कानों के बराबर तक कर लिए और अपना जो इजार है उसको हमेशा के लिए जो टखनों से ऊपर कर लिया। गौरन अमल कर चौथे दिन फिर हजरत अबू दर्दा ने उनसे कहा कि आप हमें कोई नसीहत सुनाइए। तो आपने उस वक्त सुनाया कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम अपने घरों को भी ठीक रखो, अपने लिबास को भी ठीक रखो, यानी घरों को भी ऐसा रखो कि जो अल्लाह ताला ने नेमत अदा फरमाई है उस नेमत का कुछ इजहार हो। ये नहीं है कि है तो दौलतमंद आदमी फकीर बना फिर रहा है, और लिबास को भी अच्छा रखो, ये नसीहत फरमाई। बस भाई अब वक्त खत्म हो रहा है, दुआ फरमा लीजिए अल्लाह ताला से। हमारे घर वालों, आयजा अहबाब मुतालिकीन सबकी हिफाजत फरमा।